देखो आनंद में जीवन क्या होता है। खाना खा लिया, धूप सेक रहे हैं और सो रहे हैं। दिख रहे हैं आप लोगों को? यही तो जीवन है इनका। मस्त आनंदित, कोई टेंशन नहीं, कोई चिक चिक झिक झिक नहीं, सिर्फ सुकून। एक भाई यहाँ है, ये रहा। इन्हें कोई टेंशन नहीं है, बिल्कुल टेंशन नहीं है इनको।